बच्चों की मौत के बाद एक एक करके सरकारों की नींद खुलनी शुरू हो गई है। मौत के सौदागर कुछ कंपनियों पर कार्रवाई हुई है। मध्य प्रदेश में 16, राजस्थान में 3 बच्चों की कफ सिरप पीने से मौत के दावे के बाद लगातार अब राज्य सरकारों की नींद टूट रही है। मध्य प्रदेश में मोहन यादव सरकार अभियान चलाकर कोल्ड ड्रिप सिरप को रोक रही है, प्रोडक्शन से लेकर उसके बिकने पर भी। वहीं झारखंड, पंजाब में सरकार इस जहरीले कफ सिरप को बैन कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में बच्चों की जिंदगी से जुड़ा मामला पहुंच चुका है। उत्तर प्रदेश में सरकार ने तेज अभियान शुरू कर दिया है ताकि किसी तरह किसी भी जगह यह जहरीला कफ सिरप ना मिले। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल खाद्य औषधि विभाग की टीम ने दवा बाजार में जांच अभियान छेड़ा और इस अभियान की याद तब आई जब छिंदवाड़ा में 14 और बैतूल में 2 बच्चों की जान जहरीले केमिकल से बने कफ सिरप को पीने के बाद चली गई। इसलिए आज तक ये पूछता है कि क्या पहले इसी तरह का अभियान चलाकर जांच नहीं की जा सकती थी, जो अब करना याद आया है। इस अभियान में दावा है कि 7 जिलों में सैकड़ों बोतल जहरीला कफ सिरप मिला है, जिसे बिकना ही नहीं चाहिए था। वो धड़ल्ले से बाजार तक पहुंचा और फिर बच्चों की जान जाने की वजह तक बना। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट से बड़ा खुलासा हुआ है। पता चला है कि 1 और 2 अक्टूबर को तमिलनाडु के ड्रग कंट्रोल विभाग ने कफ सिरप बनाने वाली कंपनी का इंस्पेक्शन किया था। इस दौरान 350 से ज्यादा खामियां पाई गई थी, जिन्हें क्रिटिकल और मेजर 2 श्रेणी में रखा गया था। अब जांच रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी में कफ सिरप गंदगी में बनाई जा रही थी। सबसे बड़ी बात यह कि जांच के दौरान कफ सिरप में प्रोपिलीन ग्लाइकॉल और डायएथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया था। प्रोपिलीन ग्लाइकॉल का दवा ब्यूटी प्रोडक्ट में सीमित मात्रा में इस्तेमाल होता है, हालांकि ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल से ये जहरीला हो सकता है। आस्था के पास तमिलनाडु सरकार की 26 पन्नों की रिपोर्ट है